तो गाइस आज हम बात करने जा रहे हैं एक चीपेस्ट माइक के बारे में जिसकी कॉस्ट है बस 350 रुपये। बहुत ही अच्छा माइक है। अब आप सोच रहे हैं कि यार मुझे एक यूट्यूब पर चैनल बनाना है और वीडियो डालना है, या फिर आपको ऑलरेडी एक यूट्यूब पर चैनल है और आपके पास एक अच्छा सा माइक नहीं है और आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही है और अभी आप बिगिनर है यूट्यूब के मामले में, तो आपके लिए माइक बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। 350 रुपये कोई ज़्यादा कॉस्ट नहीं है दोस्तों, तो आप इसे बिल्कुल ही परचेस कर सकते हैं। तो आज अपन इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे कि इसकी कैसा साउंड है और क्या है इसके बॉक्स कंटेंट। तो गाइज आप इसे अमेजोन से बुलाओगे तो आपको एक मिलेंगी एक वाइट कलर की थैली जिसपे आपका एड्रेस लिखा रहेगा। मैंने वो थैली को हटा दिया है और ये सिल्वर बॉक्स मेरे पास है। तो चलिए अपन इसे खोल के देख लेते हैं। और ये यहाँ पर मैं इसे अब ओपन करके देखता हूँ कि इसके अंदर है क्या आखिर। बॉक्स कंटेंट में कुछ माइक के अलावा कुछ और भी है कि बस माइक ही है। तो गाइस यहाँ पर बस माइक ही है, ऐसा नहीं कि माइक के अलावा आपको और भी कुछ 3.5 जैक की कुछ कन्वर्टर्स दिए होंगे या फिर कुछ माइक के ऊपर का ये एक और दिया होगा एक्स्ट्रा। तो ऐसा कुछ भी नहीं गाइस। तो यहाँ पर एक सिंपल सा माइक है, इसे आप अपनी कॉलर में बिल्कुल लगा सकते हैं, कॉलर में, शर्ट में, जहाँ पे आप लगाना चाहो बिल्कुल लगा सकते हैं। तो गाइस यही एक छोटा सा माइक है। आप यूट्यूब के बिगिनर है तो आप इसे बिल्कुल खरीद सकते हो। ये मैंने अभी ही खरीदा है, तो मैं आपको थोड़े दिन बाद इसका फुल रिव्यू दे दूंगा कि इसकी आवाज़ कैसी, साउंड कैसी। और ये साउंड मैं बिल्कुल इसी से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो आप ही बता दीजिए कि साउंड कैसा है। तो दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, नहीं पसंद आए तो डिसलाइक करें। और मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो बिना सब्सक्राइब करे तो जाइएगा मत, क्योंकि मैं ऐसी वीडियो अक्सर लाता रहता हूँ। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।